आज हम इस चैनल में इस वीडियो के माध्यम से व्हीपिंग कफ पर बात करने वाले हैं कि यदि कोई व्यक्ति व्हीपिंग कफ यानी कि काली खांसी से बहुत ही काफी परेशान है तो वह होम्योपैथिक मेडिसिन से कैसे ठीक हो सकता है। तो आज हम इस चैनल में इस वीडियो के माध्यम से दो वैसे होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताएंगे जिसे आप इसे लेकर के बिल्कुल ही ठीक हो सकते हैं। तो दोस्तों, आप हमारे चैनल पर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रमोद कुमार सिंह आप सभी का मैं अपने चैनल में स्वागत करता हूं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों चल करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी टच कर लें ताकि जो भी मैं स्वास्थ्य संबंधी वीडियो यूट्यूब पोर्टल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको जरूर मिले। तो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि न तो उनको खांसी से रात में चैन रहता है, नहीं तो दिन में रहता है। वह इतना काफी खांसते हैं कि खांसते खांसते बिल्कुल उनका बेदम निकल जाता है। कहने का मतलब यह है कि इतने दफे खांसी आती है कि उनको सांस लेना मुश्किल हो जाता है। तो आज हम जिस दो मेडिसिन के बारे में बताने वाले हैं वो पहला होम्योपैथिक मेडिसिन है डोरोसेरा। तो मैं इसका कुछ चरित्रगत लक्षण के बारे में भी आपको बता दूं कि कैसे चरित्रगत लक्षण हो तो आप इस होम्योपैथिक मेडिसिन का प्रयोग करके उस रोगी को ठीक कर सकते हैं। हुपी कफ, हुपिंग कफ यानी कि काली खांसी, जिसे हम काली खांसी के नाम से भी जानते हैं। तो जो डोरोसेरा का रोगी है, जैसे ही सुबह में 6-7 बजे सो करके जगता है और जगने के साथ ही उसे जो खांसी है शुरुआत कर देता है और वह खांसना शुरू कर देता है। खांसते खांसते एकदम से परेशान हो जाता है, यहाँ तक कि उनको सांस लेने का मौका तक नहीं मिलता है। और जब उन्हें आराम मिलता है, कब आराम मिलता है? जब बड़ी मात्रा में लेसदार बलगम खांसते खांसते निकल करके बाहर आ जाता है, तब उन्हें थोड़ी मात्रा में आराम मिलता है। खांसी का दौर जब आता है तो दौर के साथ साथ कभी कभी नाक से और मुंह से बलगम भी चला आता है। साथ ही रात में 12-1 बजे के बाद में ड्रोसेरा का जो खांसी है काफी मात्रा में बढ़ जाता है। बड़े हो बुच्चे बड़े हो बूढ़े हो या बच्चे हो, रात में या दिन में बैठे हैं तो कुछ उन्हें राहत मिलता है, लेकिन जैसे ही वह सोने के लिए जाते हैं और जो अपना सर है तकिए पे रख करके सोना चाहते हैं, वैसे ही ड्रोसेरा का जो फूफिंग कफ है यानी कि काली खांसी है कबर जाता है या बढ़ जाता है और खांसी शुरू हो जाता है। अब तब तक खांसते रहता है जब तक कि पुनः वह उठ करके बैठ नहीं जाते हैं, उसे दम तक नहीं लेने देता है। साथ ही जो खांसी है बिल्कुल ढोल की आवाज की तरह आता है, कुत्ते की भौंकने की तरह आवाज आता है। तो साथ ही खांसते खांसते कभी कभार ड्रोसेरा का जो रोगी है खांसते खांसते कभी कभार उबकाई कर देते हैं, इतना काफी मात्रा में उनको खांसी आता है। तो दोस्तों, यह देखा जाए तो ऐसे जितने भी मरीज मिलेंगे जिसको जैसे ही सोने के लिए सर अपने तकिए पर रखते हैं और जो खांसी है बिल्कुल बढ़ जाता है, तो वह डोरोसेरा होम्योपैथिक मेडिसिन से बिल्कुल ही ठीक हो जाता है। साथ ही एक बात और है, जैसे कि खांसी जो है, डोरोसेरा का जो खांसी है वह गर्मी से, पानी पीने से, गाना गाने से, हंसने से, रोने से और लेटने से और साथ ही आधी रात के बाद बहुत काफी मात्रा में
पड़ जाता है। इसका तो मैंने पहले ही आप सभी को बता दिया है। तो यदि ऐसे सिम्टम हो तो ड्रोसेरा उसमें बहुत ही बेस्ट काम करता है। अब हम इसको लेंगे कैसे, इसका डोज क्या है? तो 30 पावर में प्रतिदिन 1 या 2 मात्रा यदि कुछ समय तक लेते हैं तो निश्चित रूप से ऐसे सिम्टम है तो बिल्कुल ही वह रोगी जो है ठीक हो जाता है। अब दूसरा जो मेडिसिन है उसका नाम है पार्टूसिन। दूसरा जो होम्योपैथिक मेडिसिन है उनका नाम है पार्टूसिन। तो पार्टूसिन का लक्षण यह है कि जब भी रोगी को खांसी आता है उसमें भी रोगी को दम नहीं लेना देता है। खांसते खांसते जो रोगी है बिल्कुल परेशान हो जाता है। व्हूपिंग कफ का मतलब ही है कि खांसते खांसते परेशान होना, दम तक नहीं लेने देता है। तो पार्टूसिन का लक्षण यह है कि जब खांसी के दौरे आते हैं उसी समय रोगी में ऐंठन के दौरा भी जो है शुरू हो जाता है। यानी कि जो रोगी है ऐंठन के साथ ही कफ जो है उनका शुरू हो जाता है। तो यदि ऐंठन वाली लक्षण नजर आता है तो पार्टूसिन मेडिसिन दे करके वैसे रोगी को हम ठीक कर सकते हैं। और पार्टूसिन के यदि डोज के बारे में देखा जाए तो 5 से 6 बूंद सुबह, दोपहर और शाम में यदि सुसुम पानी के साथ कुछ समय तक प्रयोग कराया जाए तो वह जो रोगी है बिल्कुल ही ठीक हो सकता है। मैं व्हूपिंग कफ के बारे में जो 2 बेस्ट मेडिसिन है उसके बारे में ही बताया हूँ इस वीडियो के माध्यम से। इसके अलावे बहुत सारे व्हूपिंग कफ के होम्योपैथिक में मेडिसिन पड़ा हुआ है। तो दोस्तों, जैसा आपके लक्षण शरीर में नजर आता है उसी के अनुसार दवा का प्रयोग करते हैं तो वह जो रोग है बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो यह स्वास्थ्य भरी वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर बता सकते हैं, या फिर आपका कोई सवाल हो तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। मैं उसका जवाब भी आपको अवश्य ही दूंगा। तो दोस्तों, ऐसे ही स्वास्थ्य भरी वीडियो के साथ मैं आप लोगों से फिर मिलूंगा। साथ ही मैं यह भी बता दूं कि यदि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो दोस्तों अभी समय है जाकर के सब्सक्राइब कर लें। तो ऐसे ही वीडियो के साथ हम आप लोगों से फिर मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।